वंदे भारत से भी तेज छीके गए मुंह से निकलने वाली हवा होती है। यकीन नहीं ना हो रहा है, लेकिन यह बिल्कुल सच है। दोस्तों, जो आप छींकते हैं तो मुंह से निकलने वाली हवा का गति लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकता है। 160 किलोमीटर प्रति घंटा। इसलिए जो छींक से निकलने वाली हवा होती है वो भारत में चलने वाली ट्रेनों से भी ज्यादा तेज होती है। इसलिए छींक को रोकना मुश्किल होता है, हम छींकों को नहीं रोक पाते हैं। क्या आपको ये पता थी? नहीं। तो ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद।